पहले स्वराज के 963 में ही एक ये ऑटोमेटिक हाइड्रोलिक लीवर्स आपको देखने को मिलता था, जिससे कि किसान इसको खोल के पीछे से हाइड्रोलिक्स को ऑपरेट कर लेता था। लेकिन अभी हाल ही में स्वराज के 744 XT मॉडल में भी आपको इंडिपेंडेंट PTO लीवर विथ इंडिपेंडेंट हाइड्रोलिक लीवर भी आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही ड्यूल ऑक्सिलरी वॉल्व भी आपको प्रोवाइड होते हैं। स्वराज कंपनी का एक कमाल का चेंजेस जो कि 744 XT मॉडल में किया है, इसकी पूरी रिव्यू की वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि 744 5 स्टार ब्रांडिंग के साथ आने वाले इस ट्रैक्टर की पूरी रिव्यू की वीडियो आप हमारे चैनल पर देख पाएँ।